हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे। और कल रात मेरा बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार हो गया था, जिसकी वजह से मैं पूरी रात सो नहीं पाई। 4 o'clock तक उसका मैं देखभाल करती रही, फिर जाके उसको आराम मिला। अभी वो ठीक है, सो रहा है और अभी वो मेरे पास आया हुआ है, यहाँ बैठा है शांत। और इसको डॉक्टर के पास ले जाना है, जिस वजह से मैंने आज एक्सरसाइज की वीडियो नहीं डाली। तो मैं डालूँगी समथिंग अदर वीडियो जो आज के डेली रूटीन पे डालूँगी, क्योंकि सबसे पहले मेरा बच्चे ठीक होना चाहिए, उसके बाद ही मैं कुछ कर सकती हूँ। लेकिन ब्लॉगिंग करना भी ज़रूरी है मेरे लिए, आप सबके लिए। देखो ये खांस रहा है, आपको आवाज़ आ रही होगी। चलो कोई ना गुग्गू, ठीक हो जाओगे बेटा। तो डॉक्टर के पास जाएंगे खा पी के, और देखते हैं, बने रहिए वीडियो में। और क्या होता है वो भी आपको मिलेगा वीडियो में देखने को। और क्या ही कहूँ दोस्तों, बहुत ही मेरे हस्बैंड भी बीमार हुए, फिर मेरा बेटा। अब मुझे लग रहा है कि मैं भी बीमार हो जाऊँगी। पूरे बॉडी मेरे भी एक कर रही है, मतलब पेन कर रही है बहुत ज़्यादा। पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है, मौसम के बदलने से या किस लिए। और आज मैं अभी बहुत देर से उठी, जब 4 बजे से साढ़े मैं फिर दोबारा सो गई, क्योंकि बॉडी इतनी पेन हो रही थी, उठने का नाम नहीं ले रही थी। तो आप समझ लो। तो बस ऐसे ही है, मैं और क्या ही कहूँ। जब 4:30 बजे सोऊंगी तो ऐसा ही होगा, उठने में टाइम लगेगा। उठ गई थी, फिर भी इतनी एक कर रही थी बॉडी, फिर मैं सो गई दोबारा से, ताकि मैं आराम कर सकूं और फिर अपनी बॉडी को सही कर सकूं। क्योंकि अब फ़िलहाल काम मुझे करना है बच्चों और हस्बैंड के लिए। मेरे हस्बैंड अभी भी सो रहे हैं, अभी उनको नीचे जाऊंगी, जगाऊंगी। मैं यहाँ थोड़ी सी हवा लेने आई हूँ ताकि मुझे अच्छा लगे। मेरा बच्चा भी आया हुआ है। होप आप सब अच्छे होंगे, आशा करती हूँ अच्छे होने भी चाहिए। मौसम के बदलने से बहुत कुछ बदल रहा है, अपना भी ख्याल आप रखिए। और फीवर, जुकाम, सर्दी ऐसा कुछ हो रहा है, पता नहीं क्या, ऐसे ही टाइप का कुछ हो रहा है। तो अपना भी ख्याल रखिए और अपने बच्चों का भी। बहुत मुश्किल हो जाता है जब बच्चे बीमार हो जाते हैं। और इसमें मेरे बेचे ने तो कल उल्टी भी कर दी थी। फिर मैंने साफ़ सफाई की, अभी चादर पड़ी उसको धुलना है। बस ऐसी लाइफ चल रही है दोस्तों, और आप भी अपना ध्यान रखिएगा। और देखो मेरा बेटा खांसी जा रहा है, बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है गुग्गू। चलो कोई ना, डॉक्टर के पास ले जाएंगे। ओके, अभी चलेंगे। पापा उठ जाएं, खाना खुना खा लो, फिर दवाई पीते हैं ना, खाना खा के दवाई पीते हैं। नहीं, मैं बोल रही भी। अरे ठीक कैसे हो गए? चलो ठीक है तो दोस्तों, इसी तरह वीडियो बने रहिए, फिर देखेंगे क्या करना है क्या नहीं। तो फ्रेंड्स, रेडी हो गई हूँ बाहर जाने के लिए। सुबह जाना पड़ रहा है, 11:30 हो रहे हैं, और अपने बेटे को दिखाना है मुझे डॉक्टर के पास। तो बने रहिए वीडियो। तो चल रहे हैं हम डॉक्टर के पास दिखाने, और इसी तरह वीडियो बने रही है। धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है, तो क्योंकि आगे बैठा है ना। पानी भी यहाँ काफ़ी सूख है, आ गया था। आराम से क्या पता है। रास्ते में चप्पल भी फंसा लोगे। ले लेना ये ट्राइपॉड के 2 छोटे से। पता नहीं कहाँ रखती है। ट्राइपॉड ऐसे पकड़ने के लिए सही लगता है।
मैं तो कुछ भी नहीं बनाया। जैसा कि हम पहुंचने ही वाले हैं डॉक्टर के पास, अभी एक शॉप है वहाँ पे पहुंचने वाले हैं। और देखते हैं डॉक्टर साहब क्या कहते हैं। दुकानें तो बंद नहीं है, खुली है, खुली है। आराम से आराम से। ये रही वो क्लिनिक, क्या नाम है, खुल गई। Oh my God. पैरासीटामॉल रात में 2:30 बजे दिया था। हाँ, उसके बाद इसको आधे घंटे बाद वॉमिटिंग हो गई थी। 5 साल का वो कंप्लीट होगा मिनिमम। और कुछ हो रहा है, और बॉडी पेन भी हो रही है ना। फीवर है बच्चे की, बहुत तेज है बुखार। बॉडी पेन हो रही थी रात में, ऐसे अकड़ रहा था पूरा। तो बच्चा है तो करेगी मत में। बैठो। तो गॉड, फिर से फंस गया मेरा ये। लेना है तो नारियल, नारियल लेना है। यहाँ पे बेचता है ना उस तरफ। दवाई कहाँ रखी तुमने, कहाँ दवाई रखी? इसी में डाल दो।
दोस्तों आप देख सकते हो ये सारे चादरें मेरे बेटे ने इसमें वॉमिटिंग कर दी थी, तो ये सारे मुझे धुलने हैं और बहुत सारा काम है दोस्तों आज। और यहाँ भी वॉमिटिंग कर दी थी, ये भी सब सफाई करनी है दोस्तों। यही है दिक्कत, बहुत ज़्यादा आ रही है। जैसे 3-4 चादरें हैं, इन सबको मैंने धुल के फिर रखना है, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा इन सब में। तो इस वीडियो को तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ यहाँ पे। उसके बाद मुझे वॉमिटिंग वगैरह जो घर में साफ़ सफाई करनी है दोस्तों। और कोई है चादरें जो धुलनी हो? ये हो जाएगा, टीवी ऑन कर देती हूँ मैं, और मुझे सफाई करनी है फिर। मैं ना बहुत सारा काम है, रिमोट यहीं सामने है, ये लो रिमोट। ओके, और फिर मैं खाना मैंने बना दिया है, सब्जी रोटी खा के जाओगे ना। के बाद बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गई हूँ और तुरंत मैंने सब कुछ सफाई करने के लिए रखा। और उसके बाद फिर मैंने क्या बोलते हैं सब्ज़ी बनाई। मैं सब्ज़ी दिखा दूँ मैंने क्या बनाया है सब्ज़ी में। मेरे को गोभी की सब्ज़ी बहुत पसंद है, तो मैंने सिंपली, ज़्यादा मसाले वाली सब्ज़ी नहीं खाते हैं, सिंपली मैंने ऐसे बना दिया फटाफट, टमाटर प्याज वगैरह डाल के। और ये पक रही है, लंबे लंबे मैं आलू काटती हूँ। तो जब तक ये पक रही है, फिर उसके बाद आटा भी मैंने गूंद के तैयार कर लिया है, ये देखिए। और इसके बाद मैं सब्ज़ी रोटी बनाऊंगी, वो तो आपको पता ही है कैसे बनती है सब्ज़ी रोटी। वो बना के इनको देकर फिर बस ब्लॉगिंग में आज का यहीं ख़त्म करती हूँ। टाइम हो रहा है मेरे हस्बैंड का ऑफिस जाने का, तो इसलिए ऊपर से रोशनी से धूप आ रही, मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए पूरी रोशनी मेरे घर के अंदर आती है, अच्छा लगता है और मुझे धूप भी यहाँ से मिल जाती है। आज की वीडियो बस मैं यहीं समाप्त करती हूँ, फिर मिलेंगे अगले दिन। तो दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक के लिए। और मेकअप वेकअप रिमूव करूँगी, नहाऊँगी धुलूँगी, काम वाम करके सारा। और उसके बाद आज की वीडियो बस यहीं तक के लिए। तो मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, स्वीट ड्रीम। फिर मिलेंगे एक और, मैं धूप ज़्यादा चेहरे पे लगी थी इसलिए मैं पीछे आ गई। तो फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, शबा केयर, सत श्री अकाल। और सबको सबकी लैंग्वेज में हेलो, जो लैंग्वेज मुझे नहीं आती उन सबको इसमें हेलो। और सबको बाय बाय, और अपना ख्याल रखिए, अपना तबीयत का ख्याल रखिए, मौसम बदल रहा है, अपने बच्चों अपना सबका ख्याल रखिए। इसीलिए मेरे को हुआ है, इसलिए मैं आपको बता दे रही हूँ। तो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और इसी तरह मिलते रहेंगे मेरे चैनल में, मेरे चैनल के थ्रू। और तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।